What's up? Stress Pam. Hello, welcome to today's episode of Big Scratch Bisects. That's right. And today we'll be listening to Superstar by Haider Omar, CHEN-K, Sunny Durrani. Yes, let's go, bhai. Maza aayega. Maine story mein dekha tha ki CHEN-K was like, he was very confident about the video editing. Aur jisme bhai confident nahi hota hai, usi mein top notch videos hote hain. Isme to bhai ne khud se bola hai ki yaar hai isme kuch to. So we're gonna check it out and देखेंगे ये video, गाना, production, सब कुछ पे check it out and description एक बार देख लेते बस. It says go after your dreams even if everything you have ever worked for was taken away from you. Easier said than done. जो भी है written by Haider Omar, CHEN-K, Sunny, direction, color grading, VFX. मैं नहीं देख के बोल सकता हूँ CHEN-K. Mix master Haider and Sunny. ठीक है. Music Desi D music Haider Omar, Sunny Durrani. Video production Cypher Media Solutions. VFX direction CHEN-K. DOP, CHEN-K and OS. क्या बात है भाई, सारे talent ही talent वीडियो में. मैं अब expectations इस level पे है ना कि I don't know. Without further ado, we're gonna jump straight into it. This is Big Scratch Bisects and we are listening to Superstar by Haider Omar, CHEN-K, Sunny Durrani. Let's get it. बचपन से ये सॉफ्ट एस्थेटिक वाला इफेक्ट कहां से लाते हैं मेरे को नहीं पता. आई वॉन्ट टू लर्न दिस. VFX बचपन से एक ही ख्वाब रहा के एक दिन बनो सुपरस्टार. दिल की ख्वाहिश थी ये के दुनिया को हुनर दिखाऊंगा पर कुछ रुकावटें थी और कुछ थी मजबूरी आगे जो मैं चाहता था बनना मैं बन ना सका. परछाइयां थी जो साथ में सदा थी इन ख्वाहिशों की राह में. I like the scene setting. और बहुत चीज़ें. सबसे पहले जो पियानो में कॉर्ड प्रोग्रेशन चल रहा है बहुत सही यार. एकदम लो नोट्स हाई नोट्स जो फीलिंग दे रहे हैं सब मिला के लाइक इट्स अ वेरी वाइड. मैं मेरे को नहीं पता कैसे एक्सप्लेन करना है बट इट्स अ वेरी वाइड फीलिंग. समझ रहे हो ना, जो हायर नोट्स होते हैं वो कुछ अलग तरीके से तुम इम्पैक्ट करते हो. जो बेस नोट्स पड़ रहे हैं यहाँ पे कॉर्ड्स आ रहे हैं मज़ा आ रहा है सुन के. एंड VFX, यू नो, ये चलो पीछे जो भी है पूरा VFX है ठीक है. बट द थिंग इज यू हैव टू वेरी केयरफुली डू द लाइटिंग. जो ये कैरेक्टर हैदर का जो कैरेक्टर है इसमें तो उसको अगर तुम किसी भी येलो लाइटिंग में रख दो उसके बाद यहाँ पे बिठाओ इट वुड नॉट फिट इन. सो ही हैड टू मेक श्योर कि एक साइड से रेड लाइट आए जो स्ट्रीट लाइट्स के हिसाब से है ना उस परस्पेक्टिव से लाइट डाले और येलो लाइट डाले एंड एवरीथिंग. सो दैट इज डोप. बट Yeah man, that's dope. That looks pretty good. And जो पहला shot था यहाँ पे जो एक मिनट भाई 57 पे है ना, I'm gonna show you. Wait. ये जो पहला shot है ना यहाँ पे he is reading the lyrics out of his page. ठीक है, उस पेज पे लिरिक्स ही लिखे हुए. He's trying to do that. And एक साइड पे star बना हुआ है, so super star and there is shit scribbled on that. So like totally explains the the message of whatever he's been saying ki I wanted to be a superstar. He's trying to read off his page. Agar usko tum apne dreams bol lo jo bhi bol lo maybe just his lyrics and side mein star banaya to. So short composition is really nice aur bahut sare shots aa gaye within this time. Dekho yahan pe bhi jo lighting hai na they have like I think CHEN and Awaz they have really planned it out. Jis tarike se red light and yellow lights aayenge and it really looks dope man. And the vocals are amazing. Bahut on point vocals hai. Instrumentals vocals till now bahut maza aaya yaar. Jo saath mein sada thi in khwaishon ki raah mein yu tanha chala main ye parchhai. The drums are not hip-hop at all. The drums are very acoustic drums. I think that's Sunny. Yeah,
के और नोट में जला देता सड़कों के शोर में जब सुनो कहीं गाना मेरा जान लेना रू मेरी हो गई है रंगरेजा बच्चा सड़कों पे कहीं जब सुनो मेरा गाना जान लेना कि मेरी रू रंगरेजा हो चुकी है I have achieved. सुनो कहीं गाना मेरा जान लेना रू मेरी हो गई है रंगरेजा बच्चा जो 30-30 की कैसेट खरीदता वो आज उन कैसेट के आर्टिस्ट का पसंदीदा रुका न बयां सर पे धमकियां थी जान की हवा के मुखालिफ ही अपनी उड़ान थी या आग से खेलना रिवाज मेरे शहर का और घर मेरा बना हुआ तिनकों के ढेर का दिल मैंने आग से खेलना यहाँ तो रिवाज है और मेरा घर तिनकों से बना हुआ है सो इट्स लाइक हाई रिस्क जोन है भाई समझ रहे हो द स्टेक्स आर आराम से भाई सनी आराम से रिवाज मेरे शहर का और घर मेरा बना हुआ तिनकों के ढेर का दिल मैंने छोड़ देता कागज के ढेर पे मेरे खून से नस्लों के दूर हो अंधेरे में वो ही सितारा जो दिल निचोड़ देता मैं कागज के ढेर पे कि अंधेरा हट जाए कि उस वो जल के ओ वो इज दैट व्हाट ही सेड ये मेटाफोर इंटीग्रेशन करके निकालता हूँ क्या मेटाफर्स भाई छोड़ देता कागज के ढेर पे मेरे खून से नस्लों के दूर हो अंधेरे में वो ही सितारा जो रोशन हमेशा मैं वो ही किनारा मैं वो ही अंदेशा मैं वो ही संदेशा मैं वो ही हूँ रैपर मैं कुछ का मसीहा मैं बाकियों का काफिर के जो बैकिंग वोकल्स आ रहे ना फॉल्सेटो में ऑन पॉइंट भाई On point, यार। ही अंदेशा मैं वो ही संदेशा मैं वो ही हूँ रैपर मैं कुछ का मसीहा मैं बाकियों का काफिर के जो कोरस है ना वहां पे एक चीज जो और कलर दे सकता था मेरे को लगता है इस अ वैलिड बेस लाइन कि यहाँ पे जो हो रहा है मेरे को लग रहा है आई कैनॉट हियर आई थिंक ये मेरे हेडफोन्स के लिए कि मेरे को वैसे बेस उतना सुनाई नहीं दे रहा है बट अगर होगा भी तो मेरे को लग रहा है इट इज नॉट डेविएटिंग फ्रॉम द बेस नोट्स बेस एज इन रूट नोट्स से उतना बाहर नहीं जा रहा है सो मेरे को लगता है कि अगर बेस लाइन में थोड़ा एक्टिविटी और ज्यादा रहता ना कि अगर वो स्केल्स में कहीं और जा रहा है तो वो और बहुत ज्यादा कलर डालता है इस वाले पॉइंट में बिकॉज द बीट इज वेरी इट्स लाइक अ 4/4 बीट और एकदम अकोस्टिक साउंड्स है एकदम पियानो के ऊपर बेस्ड है तो अगर उसमें बेस लाइन थोड़ा डिविएट करके आगे पीछे जाए ना तो और थोड़ा मेरे को लगता है और एक्स्ट्रा बाउंस देता लाइक इट इज परफेक्ट द सॉन्ग इज परफेक्ट इट लाइक दैट आई थिंक वुड हैव मेड द सॉन्ग इवन मोर गुड हाथों की लकीरें मेरी बदले रोज ये मैं खुद अपने आप को नहीं जानता अफसोस ये जहाँ पे चलूं मैं अंधेरा सा छा जाए मेरी मौजूदगी से दुख इनके जाग जाए तो अब खुश मैं अकेला ये बंदा तो एक्टर है भाई जो एक्सप्रेशन जो मूवमेंट्स होते जो कैमरा प्रेजेंस है ना साफ दिखता है कि लाइक ही इज टू कंफर्टेबल बीइंग मतलब अगर भाई नींद से उठे उसके सामने कैमरा दिखे ना सो लाइक ही वुड बी हेजिटेंट वो उस पॉइंट पे कंफर्टेबल है कैमरा के चलूं मैं अंधेरा सा छा जाए मेरी मौजूदगी से दुख इनके जाग जाए तो अब खुश मैं अकेला मर गया मैं अंदर से मर गया दिल मेरा तभी आवाज में मेरी काला रंग कोई ऐसा मैं उठा दूं रोंगटे मैं रब का रंग रेजा वो देखो तार पे बैठी छोटी सी चिड़िया वो धूप देखो पार करे शीशे की खिड़कियां कैसे नूर दिखाए धूल का जर्रा जर्रा मैं रब का नाम लूं तो हर कोई चिड़चिड़ा तभी मेरे रिश्ते ज्यादा देर तक टिकते नहीं खुले दिमाग लोग मुझे शहर में दिखते नहीं कलम की स्याही को कागज पे बहने दो मुझे दुख पसंद है मुझे परछाई में रहने दो Hi. This is a very different song और अलग level पे perfection है like I don't give a fuck about perfection right now but the way it is touching है ना जो honest तरीके से lyricism मेरे को दिख रहा है और जो extreme poetic Sunny with his extremely poetic metaphorical words and Chen with his you know honest lyricism जिस तरीके से मतलब
the thing that he's saying, matlab, that is how things are most probably, as far as I believe, ठीक है कि सच्चाई बोल रहा है whatever he feels he's just स्याही को कागज पे बहने दो मुझे दुख पसंद है मुझे परछाई में रहने दो तो दो बंदे यहाँ पे सफेद हो गए आई गेस दे टर्न टू स्टार्स मे बी सुपर स्टार दे टर्न टू स्टार्स एंड चेन इज लाइक काला काला हुए जा रहा है सो मे बी ही लाइक ही सेड इन हिज वर्ड्स मुझे दुख पसंद है मुझे परछाई में रहने दो सो ही टर्न्स ब्लैक हा क्या कॉर्ड्स है भाई प्यारे मेलेडीज I don't know, what are the chords to this? पता नहीं यार जी कुछ तो होगा यार I Might be something but beautiful. मेरे को पता है उतने बहुत ज़्यादा complex कुछ added chords नहीं है but जो है ना जिस तरीके से ये like man sometimes the simplicity just gets you यार बहुत बहुत प्यारा बहुत emotional chord progression loved it और जिस तरीके से verses में drums नहीं थे and they just took their time to जो भी message है वो बोलने के लिए it touched me और Haider vocals amazing the way he took his time breath controls vocals falsetto backing vocals जो भी है amazing overall जो vibe create हुआ गाने का बहुत प्यारा बस मेरे को एक ही चीज़ लगा वो है कि अगर बेस लाइन में थोड़ा और वेरिएशन जैसे मैंने कहा अगर थोड़ा और वेरिएशन आता तो मेरे को लगता है कि बहुत और ज़्यादा ब्राइट लगता ड्रॉप्स जो आ रहे हैं वो और उसमें और ज़्यादा मज़े आते बट डजेंट मीन दैट द सॉन्ग इज बैड बाई एनी मीन्स मतलब प्लेलिस्ट मटेरियल है यू कैन लिसन टू दिस ट्रैक रात को या फिर यू आर गोइंग आउट फॉर अ वॉक अलोन और समथिंग और इट्स रेनिंग योर द विंडो पेन और समथिंग यू कैन लिसन टू दिस ट्रैक बहुत बहुत सही गाना है एंड You know, there's a lot of things to perceive jo verses hai, like extremely poetic verses hai, aur bahut alag alag tarike se you can perceive whatever the track is saying. So yeah, I love the track. You guys tell me what you think about the song. I think you all will like it. Isme utna hip-hop ka sound nahi hai. Maybe they're rapping, you can say. It's more like alt rock or a rock kind of song with poetic narration theek hai isko utna rap wala scene hai nahi isme because the drums are not hip hop at all aur verses mein koi drops nahi hai drums nahi hai bas wo ambience musical ambience ke sath verses chal rahe hain and poetic verses melodies bahut pyara hai maza aaya mere ko sunke videography on point बहुत सही यार मजा आया like VFX and everything the way the story is progressing जो सनी वाला शॉट था वो पीछे द वर्ल्ड इज देयर ही इज सिटिंग मे बी ही इज अ स्टार इसीलिए दुनिया के बाहर दूर कहीं उसको दिखाया गया है आई डोंट नो मैन देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स दैट यू कैन परसीव इन योर ओन वे फ्रॉम द वीडियो बट बहुत प्यारा वीडियो एंड जो वो हाथ वाला सीन आया था ना कि हाथ ऐसे सफेद हो रहा है आई कैन ऑलरेडी सी व्हाटएवर वाज गोइंग ऑन बिहाइंड द सीन्स की चेन वाज लाइक एक हाथ वाला शॉट ले लो फिर उसको क्या करेंगे ना ऐसे इफेक्ट डाल के वाइट कर देंगे एंड जब वीडियो ले रहे लाइक देयर इज ओनली द हैंड द गाइस थिंकिंग यार इससे क्या होगा बट देन ही एज द वीएफएक्स देन द गाइस लाइक डैम मैन दैट लुक्स ग्रेट आई थिंक ये बस मेरे दिमाग में दैट्स हाउ थिंग्स वर्क जब तुम वीडियोज बनाते हो यार व्हाटएवर इट इज मैन एंड ऐसे आर्टिस्टिक पीसेस के साथ जब तुम काम करते हो ना द प्लेजर लाइक दिस इज वॉट आर्टिस्ट ट्राई फॉर एंड लाइक सनी सैड अगर मेरा गाना सड़कों के किनारे पे कोई बंदा सुन रहा है तो जान लेना मेरी रूह रंगरेजा हो चुकी है या मेरी रूह यार ये है हमारे यहाँ पे ठीक है वी फक अप द जेंडर्स ठीक है It's nothing we can do about it. But either ways, man, I love the track. Tum log batao kya laga, kya nahi laga. And let me know your views in the comments. Gaane ka jo link hai description mein pehli rahega. Agar tumne gaana pehle nahi suna hai hamare channel pe pehli baar aake sun rahe ho, to galat hi kar rahe ho. Description mein gaane ka link hai. Go over there and listen to the track without the irritating pauses. Theek hai? Main kaise gaane suno? Agar tumhe
ऐसे वीडियोस और पसंद है देखने हैं सनी चेन के या हैदर के और गाने पे, अगर तुम्हें बाइसेक्शन चाहिए मेक श्योर सब्सक्राइब टू द चैनल एंड लाइक द वीडियो। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, नहीं पसंद आया डिसलाइक करो, बट इफ यू एंजॉयिंग द कंटेंट मेक श्योर सब्सक्राइब टू द चैनल एंड टैप द बेल आइकन। डिस्कॉर्ड डिस्ट्रोकेट बोलने वाला था, फॉरगेट डिस्कॉर्ड, ट्विटर, इंस्टाग्राम, ये सारे लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में, अगर तुमने फॉलो नहीं किया तो फिर से गलती कर रहे हो यार, फॉलो करो जल्दी से, सारे लिंक दबाओ, मेक श्योर टू एक्सप्लोर देम। अगर तुमने मेरे गाने नहीं सुने, इफ यू डू नॉट नो ऑलरेडी, आई एम एन आर्टिस्ट माई सेल्फ, अ म्यूजिशियन माई सेल्फ एंड आई ऑल्सो हैव अ चेक आउट विद सनी, वीडियो गेम में तुम्हें टैब मिलेगा, मेक श्योर टू गो देयर एंड चेक द चेक आउट एंड चेक माई अदर वर्कआउट ऑन स्पॉटिफाई, एप्पल म्यूजिक और यूट्यूब, व्हाटएवर मैन, जस्ट गो ओवर देयर एंड चेक इट आउट, लेट मी नो व्हाट यू थिंक अबाउट माई सॉन्ग्स, वुड मीन द वर्ल्ड टू मी। वेल, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, थैंक यू सो मच फॉर द लव एंड सपोर्ट, आई एब्सोल्युटली We love all of you all. Love the stress fam, man. It's your boy, Big Scratch, and I'm up. ये समय कल मिला है, मैं खोया ही सही, खोया ही सही, अकेला अकेला मैं, अकेला ही सही, अकेला ही सही, ये समय कल मिला है, मैं खोया ही सही, अकेला अकेला मैं।